Welcome to my channel. Hello children, how are you? I hope that you will be very well and happy. Now we will read phonic sounds of A. Now start topic is phonic sound of A. Children, we will learn CVC pattern. It means C for consonant, V for vowel and C for consonant. बच्चों पहले कॉन्सोनेंट आएगा, फिर वोवेल आएगा, फिर कॉन्सोनेंट आएगा और 3 लेटर के वर्ड्स हम पढ़ेंगे. देखिए BAD बैट, B कॉन्सोनेंट, A वोवेल, D कॉन्सोनेंट बैट. इसी तरीके से LAD लैट, MAT मैट, CAT कैट. कुछ लर्निंग स्किल्स देखिए. एन का यूज़ होगा इसमें, एन लास्ट में आएगा, वो वाले वर्ड्स देखते हैं. देखिए सी एन कैन, एन फैन, एन मैन, आर एन रैन, एट RAT rat, FAT fat, MAT mat, AP app कॉन्सोनेंट के साथ, मैप, टैप, कैप, गैप. AD वाले के साथ प्रोनाउंस देखिए. BAD बैट, DAD डैट, LAD लैट, FAD फैट. AG सारे उसमें AG लास्ट में आएगा. BAG बैग, RAG रैक, GAG गैग, TAG टैग. AB CAB कैप, TAB डैप, JAB जैब, TAB टैब. बच्चों अगर आपको कुछ भी हेल्प हुई हो और पेरेंट्स से भी रिक्वेस्ट है, पहले आप इसे समझें, पढ़ें, फिर बच्चों को समझाएं, जिससे कि बच्चे अच्छे से उसे समझ सकें. अगर कोई भी हेल्प हुई हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. थैंक यू फॉर वॉचिंग.